कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को वायरल सुई हल्का फुल्का कफ है तो उसमें जाने की जरूरत नहीं है, बट कब जाना चाहिए सिम्टम्स हमें पता होना चाहिए। अगर सीवियर कफ है, बच्चा सो नहीं पा रहा है, चेस्ट में कंजेशन है, सांस तेज चल रही है, पसलियाँ चल रही हैं, यहाँ पे जो नसें हैं वो फूल रही हैं, या बच्चा सो नहीं पा रहा, नाइट कफ है, या बच्चे को हिस्ट्री है ब्रोंकियल अस्थमा की, एलर्जी की, और दोबारा एक्यूट अटैक पड़ा हुआ है, तो अगर ऐसे कोई सिम्टम है या उसका सेचुरेशन फॉल हो रहा है 91 92 से कम जा रहा है, तो अगर बच्चा सुस्त हो गया है, एपैथेटिक हो गया है, बहुत कमज़ोर हो गया है, कुछ खा पी नहीं पा रहा है या बोल नहीं पा रहा है, तो अगर ऐसे कोई सिम्टम्स आ रहे हैं तो ये इमरजेंसी कंडीशन है। इसमें तुरंत आपको बच्चे को सीवियर जो आसपास का नर्सिंग होम है, हॉस्पिटल है, आसपास पीडियाट्रिशियन के पास जाना चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए नीचे लिंक पर क्लिक करें।